ज्यादा नादान नंदन बनने की जरूरत नहीं है। पता सबको होता है कौन कहाँ क्यों कैसे गुल खिला रहा है। इसलिए हम पे अब माफी की गुंजाइश तो नहीं है। लोग हमारे एफर्ट्स को हमारी जरूरत समझ रहे हैं, लेकिन हम उनके एक्सक्यूजेस से पहले उनकी सिचुएशन समझ समझ के खुद को समझाने का ठेका लेके बैठे हैं। ऐसे रिश्तों की नैया कल डूबती हो आज डूब जाए हमारी बला से। ये निम्न स्तर के लोगों से तो भगवान बचाए जो आई एम ऑलवेज राइट की ऐनक पहने घूमती है। भाई कॉन्फिडेंस वहीं तक अच्छा है जहाँ तक तुम खुद को परफेक्ट समझो। दूसरों में कमियां गिना के गेंद फुलाए घूमने वालों का बहुत हुआ सम्मान, अब इनकी ऐसी तैसी। बंद करो किसी के भी साथ भिंडी रोना। वो जमाने गए जब लंगोटिया यार हुआ करते थे, अब तो सब मतलब के मुताबिक चलता है। कभी नीम नीम कभी शहद शहद। पसंदीदा मर्द हो या पसंदीदा औरत बस रीलों में ही पसंदीदा होती है। हमने तो पसंदीदा लोगों को करारा सबक बनते देखा है। खुद को कोसना बंद करो, किसने क्या उखाड़ा क्या गाड़ा। लंका यहाँ सबकी लगी है, फर्क बस इतना है कुछ की दिख रही कुछ की छुपी हुई है। प्यार दोस्ती रिश्ते सिर्फ अच्छी नीयत से चलते हैं, बाकी फिजूल चूटियां तुम अपने बांधो। इससे अच्छा तो हम अकेले लहरना पसंद करेंगे।